तो हेलो गाइस, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल अननोन अनबॉक्सर पे। आज हम अनबॉक्स करेंगे इस सोनी यूएसबी केबल डैश चार्जर को। तो इसको हमने अनबॉक्स पहले ही कर दिया था, यह मेरा फर्स्ट वीडियो इसके कारण। तो इसकी प्राइस है 410 रुपीज़, मतलब 410 रुपये। और ये भी है मेड इन चाइना। और इसकी बात मुझे ये बहुत अच्छी लगी कि इसका जो डेटा केबल है वो 1.5 मीटर्स लंबा है। और इसके बीच में दे फेरिट कोर, जो बहुत जो मेरे ख्याल से ठीक ही है, लेकिन ये सोनी का है इसलिए। और आपको 1 ईयर वारंटी भी मिल जाएगी। अगर आप देखें तो इस वीडियो में कुछ खास आपको देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन बाद में जब मेरा चैनल ग्रो होगा तब आपको सब कुछ देखने को मिल जाएगा। अगर आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके भी इसकी प्राइस और डिटेल्स देख सकते हैं। ये 410 रुपीज़ का है, बट मैंने इसे सिर्फ 100 रुपीज़ में ख़रीदा है। अगर आप भी चाहें तो ऐसा ख़रीद सकते हैं। तो ये सिर्फ ख़रीदने लायक है यार। इससे अच्छा और नई कंपनी का लाओ और अच्छे से मोबाइल को चार्ज करो। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग, पीस आउट।